के आए हा यीशु, बढ़िया सुन के आए हा, तेरे कमाल दिया नूरे जला दिया, बढ़िया सुन के आए हा यीशु, बढ़िया सुन के आए हा। बस यीशु जी दे कोले आख देने माफी, बस यीशु जी दे कोले, ओदे लई तहारी मखलू के अनमोले, आए हा यीशु, बढ़िया सुन के आए हा, तेरे कमाल दिया नूरे जला दिया, बढ़िया सुन के आए हा यीशु, बढ़िया सुन के आए हा। आख देने अन्नेयानू नैन यीशु वंड दाए, आख देने दुखियानू चैन यीशु वंड दाए, सुन के आए हा, तेरे कमाल दिया नूरे जला दिया, बढ़िया सुन के आए हा यीशु, बढ़िया सुन के आए हा। खुदावंद यीशु मसीह विच साढ़े आदि सत्कार फादर साहिबान, सिस्टर साहिबान, मनंद भरावों तो सिस्टर्स ब्रदर्स, मेरे प्यारे भैन तो भराओ, सारे ने जय यीशु, जय यीशु, जय यीशु। अज असीं सारे खास तौर पर इस पवित्र हाइकल विच इकट्ठे हो के मां मरियम दी सन्मान करन दे लई, मां मरियम दे अगे प्रार्थना करन दे लई, तो नाल ही अपना इस अक्टूबर महीने के रोसरी प्रार्थना के द्वारा जो असी किया रहिंदे उन्हां दी समाप्ति है। तो आई असी खुदा दे के शुक्रगुजार करिए, खुदा ने अस सारे ने समा बख्शिया है कि असी सारे एक मन हो के प्रभु दी इस पवित्र हाइकल विच इकट्ठे हो के प्रार्थना करन दे लई, खुदा दी वडियाई करन दे, खुदा दी महिमा करन दे लई प्रभु ने सानू समा दिता है। तो नाल असी मां मरियम दे के प्रार्थना करिए ताकि जिस तरह मां मरियम खुदा दे हुक्मां नूं खुदा दी कल्पना नूं पालना करते हुए एक अच्छा नमन साडे वास्ते दिता, तो उस दे द्वारा असी भी साडे जीवन दे विच मां मरियम दे वर्ग, मां मरियम दे तरह प्रभु यीशु मसीह दा पैरवी करन दे लई असी सारे मिलके प्रार्थना करिए। तो अज दा इस पाक मीसा साडे वास्ते छडाउण दे लई ते साडे सारियां दे लई दुआ करन दे लई साडे नाल है साडे हरमन प्यारा फादर, फादर मार्टिन सादिक,
ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਫਾਦਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੈ ਤੋ ਨਾਲੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹਰ ਦਿਨ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਭਵਨ ਟੀਵੀ ਦਾ ਚੈਨਲ ਅਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪਾਕ ਮਿਸਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਰੂਹਾਨੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹਨ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਨ ਦਿਨ ਰਾਤ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦੇ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਹੇਠ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਭਵਨ ਦਾ ਟੀਵੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਤੋ ਫਾਦਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰੀਏ ਮੈਂ ਫਾਦਰ ਜੋਰਜ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇਸ ਮਾਊਂਟ ਕਾਰਮਲ ਆਸ਼ਰਮ ਦਾ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਸੇਂਟ ਥੋਮਸ ਚਰਚ ਬੱਸੀ ਵੈਨ ਦਾ ਪਾਰਿਸ਼ ਪ੍ਰਿਸਟ ਹੈ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦਾ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਮਾਰਟਿਨ ਨੂੰ ਬੁੱਕ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦਾ ਸਾਰੇ ਤਾੜੀ ਵਜਾ ਕੇ ਫਾਦਰ ਜੀ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰੀਏ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾੜੀ ਵਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਹਾਰ ਪਾ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰ ਲੋਕ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਫਾਦਰ ਜੋਰਜ ਵਾਇਲ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਇਸ ਆਸ਼ਰਮ ਦਾ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੈ ਅਤੇ ਫਾਦਰ ਅਬਰਾਹਮ ਅਰਨਾਟ ਆਪਣਾ ਇਸ ਚਰਚ ਦਾ ਪਾਰਿਸ਼ ਪ੍ਰੀਸਟ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣਾ ਜੇ ਸੀ ਟੀ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਫਾਦਰ ਜੋਸਫ ਅਲਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਾਊਂਟ ਕਾਰਮਲ ਸਕੂਲ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਵੀ ਹੈ ਫਾਦਰ ਜੋਰਜ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬਰਦਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੈ ਅਤੇ ਫਾਦਰ ਮੈਥਿਊ ਬੈਂਗਾਲੁਰ ਮਾਊਂਟ ਕਾਰਮਲ ਸਕੂਲ ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਅਤੇ ਸੇਂਟ ਥੋਮਸ ਚਰਚ ਜੱਲੋਵਾਲ ਦਾ ਪਾਰਿਸ਼ ਪ੍ਰੀਸਟ ਵੀ ਹੈ ਤੋ ਆਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਫਾਦਰ ਮਾਰਟਿਨ ਜੀ ਵੀ ਪਲੀਜ਼ ਵੀ ਆ ਕੇ ਆ ਜਾਓ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰੀਏ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਮਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹਾਰ ਹੈ ਆਗੇ ਆ ਕੇ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਾਰ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਲੀਆਂ ਰੁਕਣਾ ਨਹੀਂ ਜਬ ਤੱਕ ਸਵਾਗਤ ਨਾ ਕਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਆਏ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸੁਸਲੋਕ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ CMC ਜਮਾਤ ਦੇ ਸੁਸਲੋਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੋ ਸਾਰੇ ਕਰਮਲ ਜੀ CMC ਜਮਾਤ ਸੁਸਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰੇਗਾ ਅਸੀਂ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸੁਸਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਸੇਂਟ ਥੋਮਸ ਚਰਚ ਬੱਸੀਵਾਲ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਲੀਸੇ ਆਏ ਹਨ ਤੋ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਬਾਬੂ ਜੀ ਲੋਕ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਰਦੋਸ ਔਰ ਬਾਕੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹਰਿਆਣਾ ਜੋ ਸਿੱਧਾਏ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰ ਔਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਫਾਦਰਾਂ ਦੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰੀਏ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਬਾਪ ਅਤੇ ਬੇਟਾ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ ਦੀ ਸਾਂਝ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਾਣਯੋਗ ਫਾਦਰ ਸਹਿਬਾਨ ਸਿਸਟਰ ਸਹਿਬਾਨ ਮੁਨਾਦ ਭਰਾ ਭਰਾਓ ਭੈਣੋ ਬ੍ਰਦਰ ਸਹਿਬਾਨ ਅਤੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਓ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਜਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਜੋ ਅਸੀਂ ਖਾਸੀਅਤ ਰੋਜ਼ਰੀ ਕਰਕੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਪੈਰਿਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਸਟੈਚੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋਏ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਸਾਡੀ ਮੇਨ ਪੈਰਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਫਿਰ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ਰੀ ਮਾਲਾ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ਰੀ ਮਾਲਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਮੰਗਦੇ ਹੋਏ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਵਡਿਆਈ ਦੇਵਾਂਗੇ
ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸਾਡੀ ਕੈਥੋਲਿਕ ਕਲੀਸਿਆ ਲਈ ਮਈ ਮਹੀਨਾ ਅਤੇ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨਾ ਇਹ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਨਵੇਨੇ ਜਾਂ ਰੋਜ਼ਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਹ ਤਾਂ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਾਲ ਇਹ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਜਾਂ ਹਰ ਦਿਨ ਰੋਜ਼ਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਜ਼ਰੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਜਾਂ ਧਾਰਮਿਕ ਹਥਿਆਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਲੜਨ ਲਈ, ਆਪਣੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਪਾਉਣ ਲਈ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰੂਹਾਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਰੱਖਣ ਲਈ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦੇ ਭੇਦ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੌਕੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਨਾਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਨਾਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨਾਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਚਾਨਣ ਦੇ ਭੇਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨਾਲ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਰੋਜ਼ਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਈਸਾਈ ਕੌਮ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਿਪਾਂਤੋ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ਰੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਤੁਰਕੀਆਂ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ, ਜੰਗ ਜਿੱਤੀ, ਇੱਕ ਲੜਾਈ ਜਿੱਤ ਲਈ ਅਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਹੀ ਰੋਜ਼ਰੀ ਕੈਥੋਲਿਕ ਕਲੀਸਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮਹਿਨਾ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਰੋਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਜਾਂ ਰੋਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਬਾਹਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਰੱਖਣਾ ਜਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੋਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਪ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਅੱਜ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਜੋ ਵੀ ਦਿਲੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਨੂੰ, ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ, ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਰੋਗੇ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਕੁਆਰੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਉਹਦਾ ਰੁਤਮਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕ ਮਾਂ ਵਾਂਗ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਮਾਵਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਮਹੱਤਵ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਵੀ ਡੂੰਘਿਆਈ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪਾਠਾਂ ਉੱਤੇ ਆਈਏ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਖੁਦਾ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੁਕਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਗੁਆਂਢੀ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ। ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪਿਆਰ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਲੀਸਿਆ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀਆਂ ਪੈਰਿਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਧਾਰਮਿਕ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ, ਜਸ਼ਨ ਨਾਲ, ਜੋਸ਼ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਖੁਦਾ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਸਮਾਂ ਕੱਢਿਆ, ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਡਾਂਸ ਦੀਆਂ ਹੋਣ ਜਾਂ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੇ ਸਟੈਚੂ ਨੂੰ ਸਜਾਉਣ ਦੀਆਂ ਹੋਣ ਜਾਂ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਣ ਦੀਆਂ ਹੋਣ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖੁਦਾ ਪ੍ਰਤੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਮੌਕਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਤਮਾਮ ਬਰਕਤਾਂ ਹਾਸਲ ਕਰੀਏ। ਚੰਗੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੁਰਾਈ ਨੂੰ ਦੂਰ ਹੋਣ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ। ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ, ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੰਗੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜਲਦੀ ਸੁਣੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਅਤੇ ਆਓ, ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੂੰ ਚੜਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਅਲਤਾਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਈਏ ਅਤੇ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਅਰਜ਼ਾਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਇਸ ਅਲਤਾਰ 'ਤੇ ਰੱਖੀਏ ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ
खुदा दियाँ खास बरकतां मिलन, क्योंकि माँ मरियम साढ़े लिए अज दुआ करन वाली है। तो आओ असी तैयारी करिए इस पवित्र कुरबानी दे लई, अपने पापां ते माफ़ी मंगिए, अपने विचों हर तरह के गुस्सा जे असी किसी नाल कीता, वैर विरोध रखिया, जे किसी दा असी बुरा सोचिया, जे किसी नूं असी धोखा देन दा सोचिया, आओ इस समय असी माफ़ी मंगिए, संपूर्ण तौर पर अपने आप नूं तैयार करिए, क्योंकि असी हुण खुदा नूं इस पाक मास की कुरबानी विच मिलन वाले हाँ। इस पाक रोटी दे विच असी खुदा नूं देखन वाले हाँ, आमनो सामने असी उहनूं देखन वाले हाँ, असी गलबात कर सकते हाँ। तो साढ़े लिए बहुत ही खास मौका है, असी अपने आप नूं योग बनाईए, माफ़ी मंगिए, हर तरह के पाप तो माफ़ी मंगिए, चाहे उसे अपने परिवार के विरुद्ध किया, चाहे असी अपने भैन भरावां दे, चाहे गुआंढियां दे, चाहे किसी के भी, चाहे सोचन नाल है, चाहे किसी नूं धोखा पहुँचाउण नाल है, आओ असी माफ़ी मंगिए, तां कि अज खुदा सानूं खास बरकत देने वाला है, क्योंकि माँ मरियम साढ़े लिए इस पाक मास विच दुआ करने वाली है। तुसी सारे बड़े जोश नाल माँ मरियम की रोजरी पढ़ते आए हो, जश्न मनाते आए हो, सचमुच माँ मरियम थोड़े लिए प्रार्थना करेगी। तो आओ असी सारे अपने पापों वल तो माफ़ी मंगिए, अपने दिलों वल छाती मारीे, इस पाक मास को चढ़ाने के लिए तैयार होइए। कुदरत वाला खुदा साढ़े उत्ते दया करे अते साढ़े गुनाहां नूं माफ़ करके सानू सदीवी जीवन तक पहुँचावे। आमीन। हर बार खुदा दी
पियानू प्यारे अपना असी प्रार्थना करिए। है पूरी कुदरत वाले अते तरसमंद खुदा, सिर्फ तू ही अपने ईमानदारा नू ए वरदान दे सकता है जिस नाल ओ सही अते वड्याई योग ढंग नाल तेरी सेवा करन। बख्श दे कि असी तेरे वल्लों वादा कीते गए वरदाना नू हासिल करन दे राह उत्ते ठोकर ना खांदे होए चल सकीए। साढ़े प्रभु यीशु मसीह तेरे बेटे दे राही जो तेरे नाल रूपाक्ति एकता विच एक खुदा चिंदा ते राज करदा है सदा तो सदा तीकर। आमीन।
पाठ पहला मनुख का कल्याण इना विच है कि दसे हुए रस्ते ते चले जो खुदा वल लै जांदा है। व्यवस्था सार उसका ग्रंथ 6:2-6 तुसी इना सब विधियां अते विधान की पालना जो मैं तेनों दे रहा हाँ अपने प्रभु तो डरते हुए जीवन भर करो, ना केवल तुसी सगों तुहाडी अगली संतान अते संतान दी संतान भी इस दी पालना करे कि तुहाडी सब दी उम्र लंबी होवे। इसलिए इसराइल कौम इना सब नू ध्यान नाल सुने अते इस दी पालना भी सावधानी नाल करे। ए करन ते तेरा सब तरह नाल भला होवेगा अते जिस तरह तुहाडे पुरखियां दे परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की सी कि तुसी एक शक्तिशाली कौम बन जाओगे अते उस धरती ते रहोगे जो सुंदर ते उपजाऊ है। इसराइल कौम ये गल ध्यान नाल सुन, प्रभु साडा परमेश्वर केवल एक ही प्रभु है। तुसी प्रभु अते परमेश्वर नू अपने सारे दिल प्राण अते शक्ति नाल प्यार करो। ये सब गल्लां जो अज मैं तुहानू कहियां हन तुसी हमेशा इन्हां नू पल्ले बनी रखो। तुसी हर समय इन्हां नू ध्यान नाल अपने बच्चियां नू भी सिखाओ। तुसी इन्हां नाल इन्हां बारे अते घर विच बैठन समय राह विच तुरियां जांदियां रात नू सौण लग्यां अते सवेर वेले गलबात करो। ये प्रभु दी बाणी है। गाओ गाओ सना, गाओ गाओ
पाठ दूसरा। यहूदी महापुरोहित मनुख ही हैं, वो अपने अते कौम दे पापा ले हर रोज़ कुर्बानी चढ़ाते हैं। यीशु मसीह साढ़े निहकलंक महापुरोहित हैं। उन्होंने एक ही वार विच सारी मनुख जाति दे पापा ले पछतावा किया। इब्रानिया दे नाम पत्र उहदा 7:23-28 ऐत तक। इस तो इलावा पहला दे पुरोहित गिनती विच बहुत सारे सन, क्योंकि मौत की वजह नाल वो अपने अहुदे उत्ते बने नहीं रह सकते सन। पर उसकी पुरोहिताई चिरस्थाई है, क्योंकि वह सदा ली जिउंदा रहिंदा है। यही कारण है कि वह उन्हां नूं सब जमानियां विच पूरी तरह मुक्ति दिवा सकता है जो उसके वसीले खुदा कोल आउंदे हन, क्योंकि वह उन्हां वास्ते सिफारिश करन लई सदा जिउंदा रहिंदा है। इसलिए वह उचित सी कि सानू अजिहा महापुरोहित मिलदा जो पवित्र, निर्दोष, निहकलंक, पापियां तो वख किता होया अते स्वर्गा तो भी उच्चा किता होया है। दूजे महापुरोहिता वांग उसनू पहला अपने पापा लई अते बाद विच बाकी लोका दे पापा लई हर रोज़ बलि चढ़ाउण दी लोड़ नहीं है, क्योंकि ये उसदे ही एक ही वार पूरा कर दिता। जदों उसने अपने आप नू बलि चढ़ाया सी, क्योंकि विधान उहना मनुखा नू महापुरोहित नियुक्त करता है जो कमजोरी दी वस विच हन, पर सहुदा वचन जो विधान दे बाद देर नाल आया बेटे नू नियुक्त करता है जिसनू सदा लई पूरन बनाया गया है। प्रभु दी बाणी।
धर्म ग्रंथियों विचों एक उन्हां को लग आई है तो उसने उन्हां एक दूजे नाल बहिस करते सुनिया तो यह वेखे कि यीशु ने उन्हां सही उत्तर दिता है। उस तो पूछिया सब तो पहली आज्ञा कीड़ी है, यीशु ने उत्तर दिता पहली यह है इसराइल सुन, प्रभु साड़ा खुदा इको एक प्रभु है, तू प्रभु अपने खुदा नु अपने सारे दिल नाल अपनी सारी जिंद जान नाल अपने सारे मन नाल ते अपनी सारी शक्ति नाल प्यार कर। दूजी यह है तू अपने गुआंडी नु अपने जिहा प्यार कर। इन्हां तो बड़ी होर कोई आज्ञा नहीं है। उस धर्म ग्रंथी ने उसने कहा तुसी सही हो रब्बी, तुसी सच्ची कहा कि ओ एक है अते उसके सिवाय होर कोई नहीं है, अते उसने सारे दिल नाल सारी समझ नाल ते सारी शक्ति नाल प्यार करना ते अपने गुआंडी नूं अपने जिहा प्यार करना, ये तमाम होम बलियां अते कुर्बानियां नालों कित्थे वक्के है। जदो यीशु ने वेखिया कि उसने समझदारी नाल उत्तर दिता है तो उसने कहा तुसी खुदा दे राज तो दूर नहीं हो। इस दे बाद किसे ने भी उस तो कोई सवाल पूछन दी हिम्मत ना कोई। ए प्रभु दी पवित्र अंजील है, तेरी महिमा होवे मसीहा। सब तो पहली आज्ञा केड़ी है तुसी दसो मैनु, हुणे सुनिया ना सब तो पहली आज्ञा केड़ी है, इक्को खुदा नु पूरे दिल नाल पूरे जान नाल पूरे मन नाल मनना अते उसकी आज्ञा नु पूरा करना। दूजी आज्ञा केड़ी है, अपने गुआंढी नु अपने वांग प्यार करना। ये दस्या गया है कलीसिया सानू सिखाउंदी है कि ये दो हुक्मां दे विच सारी बाइबल दा निचोड़ है, फिर सानू ये दो ही हुक्म मनने चाहिए, होर कुछ नहीं करना चाहिए। अपने खुदा नू प्यार करना पूरे दिल नाल पूरी जान नाल पूरे तन मन नाल अते अपने गुआंढी नू अपने वांग प्यार करना। इस दो हुक्मां दे विच ये सारे पवित्र ग्रंथ पूरा हो गया। तुसी कर सकते दो हुक्मां दी पालना? तुसी करदे हैं दो हुक्मां दी पालना? नहीं करदे, नहीं हुंदी, फिर पवित्र बाइबल दियां सिक्ख्यावां भी साड़ी जिंदगी विच पूरियां नहीं हुंदियां। फिर असी ये दो हुक्मां ही सिर्फ दो हुक्म सानू दित्ते गए आ, खुदा दे दस हुक्म भी आ, कलीसिया दे पंज हुक्म भी आ। प्रभु यीशु मसीह ने सानू बहुत सारियां सिक्ख्यावां दित्तियां, बहुत सारिया तमसीलां दसियां ने जिन्हां द्वारा असी खुदा नूं प्यार कर सकते हैं, पर कहिंदे कि इन्हां दो हुक्मां दे विच पूरी बाइबल दा निचोड़ है। फिर सिर्फ सानू दो हुक्मां दी पालना करनी चाहीदी है, रोजरी पढ़न दी लोड़ है? इस तो अलावा रोजरी पढ़न दी लोड़ हैगी? क्योंकि खुदा सानू बाइबल कहिंदी कि प्रभु यीशु मसीह कहिंदा कि ये दो हुक्म पालने, क्यों फिर रोजरी पढ़न की क्यों जरूरत है? सानू मां मरियम की कृपा मिलती है, रोजरी पढ़नी भी साढ़े लिए जरूरी है। क्यों? क्योंकि मां मरियम कोई आम इंसान नहीं है, कोई आम बेटी नहीं है, कोई आम कुड़ी नहीं है। मां मरियम कौन सी? नासरत शहर की एक कुवारी सी, उदों वह की सी एक आम सी, आम धी सी, आम पिंड की एक बच्ची सी, पर खुदा ने उसनू चुन के सारिया औरतां विच की कर दिता, धन बना दिता। मां मरियम नू धन बनाउन की खातर इसलिए साडा फर्ज बनता है कि असी भी मां मरियम की इज्जत मान करिए। बाइबल दे विच कित्थे कित्थे सानू मिलता है कि मां मरियम दे बारे विच बाइबल विच कित्थे कित्थे मिलता है? वेरी गुड,
फादर जी ने चंगी सिक्ख्या दिती है। पहला सानू कित्थे मिलदा मां मरियम नू, जिथे फरिश्ता मां मरियम नू सुनेहा दिंदा, उत्थे मां मरियम की करदी है? मां मरियम खुदा दी मर्जी नू मानदी है, कबूल करदी है, अते खुदा दी अधीनगी विच रहन दा एक वादा करदी है। जिस तरह तुसी कहा उस तरह मेरे नाल हो, मैं तो एक प्रभु दी दासी। इस दे नाल ए चीज़ करन दे नाल मां मरियम ने की किता, जो खुदा ने उसकी चोन की, खुदा ने उसनु चुनिया प्रभु यीशु की माँ होने ली, उसने उस चीज़ नु मान लिया। ये जानद्या होया भी कि पुराने समय के देखिया, प्रभु यीशु मसीह के समय में भी तुसी देखिया होना कि जदों भी कोई औरत बिना शादी दे गर्भवती हो जाती है तो उसनु की करते सी, पथराव करते सी, पब्लिक तौर पर सारे के सामने पथराव करके मारते सी। मां मरियम नु खुदा दे जा फरिश्ते दे इन्ना वचना उत्ते इन्ना क विश्वास सी, उसने होर कुछ नहीं सोचा, उसने क्या ठीक है जे ये रब दा पैगाम है, जे खुदा ये चाहता है तो मैं इस मर्जी नु, इस हुक्म नु, इस आग्ञा की पालना कर दी। हते दूजी जगह असी मां मरियम नु कित्थे देखदे, तुसी दस्या ईस्टर दे बाद जदों पवित्र आत्मा ने आना सी, मां मरियम चेलियां दे नाल पवित्र आत्मा नू ग्रहण करन दे लई तैयारी विच प्रार्थना विच लगे हुए सन। चेले 9 दिन ईस्टर दे बाद 10वें दिन पवित्र आत्मा आंदी है। हुण नवेना साडे कोल कित्थों आ गया? नवेना असी मां मरियम दा नवेना पढ़दे हाँ, ये कित्थों आया है? ये यही है जिहड़ी 9 दिन की तैयारी पवित्र आत्मा नू ग्रहण करन लई चेलियां ने ते मां मरियम ने कीती सी, ये उत्थों 9 दिनां दा नवेना आया। कि जदों भी असीं नवेना पढ़दे हाँ 9 दिन इकट्ठे हुंदे हैं, वो एक तैयारी लई हुंदा है, एक तैयारी करदे हाँ, असीं कुछ ग्रहण करना है, असीं कुछ स्पेशल खुदा कोलों मंग करदे हाँ, तो सानू 9 दिन का नवेना करदे। संतां दा नवेना भी असीं करदे हाँ, मां मरियम दा भी नवेना करदे हाँ, जां वैसे भी असीं 9 दिन वर्त रख के जां 9 दिन अपने आप नूं खुदा दी सेवा विच सपुरद करके खुदा दी खास बरकतां हासिल कर सकदे हां। मां मरियम नूं होर भी बाइबल विच बहुत जगह असीं देखदे हाँ, एलिसबत नूं मिलन गई, फिर वो जदों यीशु मसीह गुम गए, जदों यीशु मसीह लभ गए, काना गलील दे विच मां मरियम नूं देखदे हाँ, प्रभु यीशु मसीह दी सलीब थले, इत्थे सलीब दे थले सी पिक्चर नूं देख सकदे, खड़ी नूं देखदे हाँ, ये सारियां चीज़ां जिहड़ी आ मां मरियम दी खासियत नूं साडे विच जाहिर करदे हन। हुण मां मरियम दूसरियां औरतां नालों वक्खरी है, वह किद्दां है? पहली गल कि फरिश्ते ने आप ये गल कही है कि तू, तेनू खुदा ने चुन लिया है, प्रभु यीशु दी खुदा दी तेरे उत्ते किरपा हुई है, तू खुदा दी माँ बनेगी। दूसरी जगह असी मां मरियम दी कित्थे देखते हैं? एलिसबत की कहती है, प्रभु दी माँ मेरे कोल चल के आए, तू औरतां विचों तन है, धन है तेरे पेट का फल। इस जिहड़ी सलामे मरियम की प्रार्थना है, ये कलीसिया ने कितने बाहरों नहीं ली, जो उत्थों कट्ठी कर ली है, जो इत्थों कट्ठी कर ली है, तो सलामे मरियम की दुआ बनाती है, साढ़े बाप की दुआ जिहड़ी है प्रभु यीशु मसीह ने सानू सिखाई। सलामे मरियम की दुआ अद्धी फरिश्ते ने करती, थोड़ी जी एलिसबत ने पूरी करती, तो कलीसिया की कहती है, ए हज़रत मरियम खुदा दी माँ साडे लई दुआ कर, हुण ते साडी मौत दे वेले दुआ कर। मतलब मां सलामे मरियम की दुआ जिहड़ी है कलीसिया ने अपने कोलों नहीं खड़ी कीती है, ये फरिश्ते ने पहला हिस्सा फरिश्ते ने बोल दिता कि तू ए सलामे मरियम खुदा दी तेरे ते किरपा होई है। तो इसलिए सलामे मरियम की दुआ पढ़ना ज रोजरी पढ़ना असी कोई मन घड़त प्रार्थना नहीं है,
ये बाइबल दे विचों ले गई है अते पवित्र आत्मा दे द्वारा ये शब्द दिते गए ने खुदा ने फरिश्ते नूं भेजिया तो फरिश्ते ने ये शब्द कहे अलिस्बत कोल जो मां मरियम गई अलिस्बत की होया पवित्र आत्मा नाल भर गई भरपूर हो गई उन्हें जेड़े शब्द कहे ने पवित्र आत्मा दे विच भरपूर हो के कहे ने कि प्रभु दी मां मेरे कोल चल के आई तू औरतां विचों धन है तेरे गर्भ का फल इसलिए मां मरियम नू पवित्र आत्मा भी धन कहती है खुदा का फरिश्ता भी उन्हें धन कहता है अते वो सचमुच धन है अते खुदा दी मां है इसलिए जे मां मरियम धन है तो फिर सानू मां मरियम की इज्जत मान करना चाहिए है। कई बार सानू सुनने लिए मिलता कि कैथलिक लोग बुत प्रस्त है बुतां की पूजा करते हैं कैथलिक कलीसिया बुतां की पूजा नहीं करती। जेकर तुहाडे परिवार दे विच तुहाडा कोई खास मैंबर है तुसी इज्जत मान नाल उसकी फोटो रखते हो क्योंकि वह तुहाडे दिल विच वसदा है वो तुहाडे नाल खास संबंध रखता है। जे असी संतां दे स्टैचू बनाउने हां क्योंकि संतां ने अपना जीवन खुदा लई सपुरद कर दिता अपने ईमान दे लई कुरबान हो गए अपनी जिंदगी नूं संपूर्ण तौर ते खुदा लई त्याग दिता मतलब उन्होंने खुदा दे प्यार नूं समझिया खुदा विच विश्वास रखिया खुदा दी खातर अपने विश्वास की खातर हर एक खतरे नूं मोल लिया। पुरानी कलीसिया वल झाती मारीए ता शहीदां दी गिनती दा कोई पता ही नहीं लगता। रोम दे विच साढ़े भारत विच देखो 2008 विच की होया सी कंधमाल दे विच कि अपने ईमान दी खातर ईसाइयां ने विश्वास नहीं छड्या अपनी जान दे दित्ती। यह है एक चीज़ यह है शक्ति खुदा दी साढ़े विच जिन्ने भी महान संत होए ने जिन्ने भी महान संतां दे स्टैचू साढ़े गिरजां विच हन भारत के संत भारत में आए संत थॉमस फिर हम साडे भारत के ही बहुत सारे संत संतरियां ने उन्होंने जीवनियां बारे जो तुसी पढ़ते हैं तुसी हैरान रहोगे कि हाँ इन्होंने सचमुच त्याग कर दिता खुदा खुदा नूं इन्होंने अपने विच जी लिया है। उन्हां लोकां दे खास रिश्ते ने खुदा नाल उन्हां लोकां ने खुदा कोलों खास शक्तियां हासिल कीतियां ने तो इसलिए इन्हां स्टैचुआ दे राही इन्हां तस्वीरां दे राही जो इन्होंने खुदा लई करके दित्या है इन्हां स्टैचू ये सानू मिसाल दिंदे ने कि असी खुदा लई अपने ईमान लई हमेशा खड़े रहे। तो एक तरह हर संतनी साडे लई एक मिसाल है कि असी भी उन्हां वर्गा जीवन बिताइए। जिहड़े संतां नूं देखदे आ उन्हां दे स्टैचू बन गए उदां दे सानूं पता संत थॉमस इदां दे हुंदे सी जां तां सेंट थॉमस सेंट पीटर इदां दे हुंदे सी वैसे सानूं नहीं पता लगना सी उन्हां दी शक्ल इदां दी हो सकदी है। तो उन्हां संतां ने की कीता सानूं थोड़ा जिहा साडे जीवन विच चानना पैंदा है। मां मरियम ते खुदा दी खुद मां एक औरत ने प्रभु यीशु मसीह दे कपड़े छू ले चंगी हो गई पता ना 12 साल दी बीमार औरत जिहड़ी सी उन्हें कपड़े छू ले क्योंकि उन्हें सोचा कि मैं प्रभु यीशु मसीह दे कपड़े छू लवांगी तो मैं चंगी होवांगी विश्वास उसे प्रभु यीशु मसीह नूं जो बहुत खुदा है शक्तिशाली है। मां मरियम ने 9 महीने अपनी कुख विच रखिया पालिया अते फिर वो 33 साल तक वो नाल जुड़ी रही। मां मरियम का रिश्ता प्रभु यीशु मसीह नाल एक मां वाला रिश्ता से असी यीशु मसीह नूं ते मां मरियम नूं कदी नहीं अलग कर सकते। मां मरियम हर जगह साढ़े नाल रोजरी दी 4 भेद ने उन्हां 4 भेदां विच दुआ सी सलामे मरियम दी पढ़दे हां ऐ साढ़े बाप दी पढ़दे पर भेद की हुंदा है प्रभु यीशु मसीह बारे हुंदा है जिहदे विच सानू इह वी लगदा कि मां मरियम स्वर्ग विच भी उठाई गई सी
उन्हें ताज भी मिलया है। तो इसलिए माँ मरियम साढ़े सारे दे जीवन विच एक बहुत वड्डी अहमियत रखती है। तो जे असी कहने कि असी माँ मरियम अगे दुआ करते हैं, माँ मरियम की पूजा करते हैं, कैथलिक ना बुत प्रस्ती करते हैं ना माँ मरियम की पूजा करते हैं, माँ मरियम की सिफारिश मंगते हैं। तो उस तरह ना संतान की भी असी सिफारिश मंगते हैं। तुसी क्यों कहने फादर जी साढ़े लिए दुआ करो, तुसी क्यों कहने सिस्टर जी साढ़े लिए दुआ करो, पास्टर जी साढ़े लिए दुआ करो, क्यों? क्योंकि तुसी सोचते कि इन्हां लोगों ने अपना जीवन त्यागया है, ये खुदा दे नज़दीक हैं, इसलिए इन्हां दी दुआ जल्दी सुनी जाती है, सही है कि नहीं? तो संत लोग कि असी उन्हां दी सिफारिशां नहीं मंग सकते। जे तुसी आम कमजोर बंदियां दीयां सिफारिशां मंग सकते हो, तो संतां ने जिन्हां ने सचमुच अपना संपूर्ण जीवन खुदा लई दे दिता, अपने सिर कटवा ले, कई संतनियां होईयां जिन्हां नूं बहुत सारे अत्याचार किए गए उन्हां ते, तो उन्हां दीयां सिफारिशां किन्नियां शक्तिशाली होणगियां। फिर कोई भी संत जां संतनी सीधे उहदे कम्मां नाल संत संतनी नहीं बनदे, वह मौत के बाद भी काम करते ने। जे कोई संत या संतनी मरण के बाद चमत्कार नहीं करते तो वह संत संतनी नहीं बनते। क्यों? क्योंकि हर एक संत या संतनी दे चमत्कारा नूं मौत के बाद चमत्कारा नूं गिनिया जाता है कि उन्हां दी कबर उत्ते जां उन्हां दी सिफारिश नाल आ चमत्कार होया, फिर उहदी रिपोर्ट रोम विच भेजी जाती है, उसकी स्टडी की जाती है, उसके वेरीफिकेशन किए जाते हैं। फिर कितने दो चमत्कार जरूरी होंगे ने, ये सारिया चीज़ों परखन के बाद बंदा मर गया, शांति विच उन्हें सौन दो, कलीसिया फिर उन्हां कोलों चमत्कार मंगदी। तो इसलिए जिन्हें भी संत होए कलीसिया च महान लोग ने, उन्हां दी मौत दे बाद भी उन्हां दे चमत्कार करदे ने। तो जदों स्वर्गां विच बैठे ने तो असी उन्हां दी सिफारिश मंगदे हैं, तो उन्हां दी सिफारिश सुनी भी जाती है। तो उस तरह माँ मरियम दी असी सिफारिश मंगदे, क्यों? काना गलील विच की होया सी? मैं मुक गई। हुण माँ मरियम नूं किसी ने दस्या उत्थे? माँ मरियम मैं तो नहीं पीती सी, जां माँ मरियम नूं कहा कि तुसी कोशिश करो क्योंकि तुसी भी पीनी है? माँ मरियम ने अपने आप सोच लिया सी, अपने आप, ते अपने बेटे नूं जाके दस्या। कहन दा भाव कि माँ मरियम साढ़े मावां वांग, एक सच्ची माँ वांग, तुसी मावां इत्थे बैठी हुई हो, तुसी अपने बच्चों की प्रॉब्लम्स आपे जान जाते हैं कि मेरे बच्चे नूं किस चीज़ की जरूरत है, उहदे मंगन तो पहला भी तुसी मावां भी जान सकदी, बाप भी जानते हैं कि साडे बच्चे नूं किस चीज़ की जरूरत है, बच्चे ने पूछा या नहीं। इसलिए माँ मरियम एक माँ वांग साडे हर एक का ख्याल करती है, हर एक परिवार नूं प्यार करती है, इसलिए किसी भी परिवार की बेइज्जती नहीं चाहती। काना गलील विच माँ मरियम वैसे ही इस मसीह दे नाल चेलां दे नाल चले गए क्योंकि रिश्तेदारी सी। माँ मरियम ने किसी ने कुछ नहीं दस्या, माँ मरियम ने खुद सोचा कि प्रभु यीशु मसीह नूं दस्या कि इन्हां दे दाखसर ने, वो की कहिंदा कि मेरा तो जे समा ही नहीं आया, फिर भी यीशु मसीह कहना मन गए। प्रभु यीशु मसीह का जो समा नहीं आया पर प्रभु यीशु मसीह माँ मरियम का कहना मन के चमत्कार कर रहे पहला। यह माँ मरियम की शक्ति कि उसका बेटा प्रभु यीशु मसीह जो खुदा है, जो इस दुनिया का कर्ता धर्ता है, अपने समय तो पहला चमत्कार करता है क्योंकि उसकी माँ ने उसनू दस्या कि ये लोड़वंद हैं, इन्हां दी लोड़ नूं पूरा। चेलियां नूं भी क्या
कि तुसी यीशु मसीह जो कहिंदे उस तरह करी जो। कोई वड्डी डिस्कशन नहीं हुई, कोई जबरदस्ती नहीं हुई, कोई आर्गूमेंट नहीं हुई, इन्हां दी दाक्षर खत्म हो गई। प्रभु जी कहिंदे मेरा अजे समा नहीं आया। चेलियां नूं कहिंदे तुसी जो यीशु मसीह कहिंदे कर दो, सारा कुछ जान दी। इस तरह मां मरियम साढ़े हर एक नूं बहुत प्यार करती है, साढ़े परिवारों परिवार करती है। काना गलील दे विच जो उसने किया वो साढ़े सारे लिए सोच रखती है। इसलिए रोजरी साढ़े जीवन विच बहुत वड्डी महत्ता रखती है। ये सिर्फ मां मरियम की दुआ नहीं है, ये सारी दुआ प्रभु यीशु मसीह उत्ते आधारित हो जाती है। प्रभु यीशु मसीह की जीवनी के उत्ते, मां मरियम की जीवनी के उत्ते किदां फरिश्ते ने सुनेहा दिता, किदां प्रभु यीशु मसीह का जन्म होया, फिर की होया, वो सारा ही जड़ा इतिहास है ये रोजरी दे विच सानू मिलता है। क्योंकि मां मरियम साढ़े लिए एक दूसरी हवा भी बन गई। जिस तरह हवा के कारण इस धरती उत्ते पाप आया, उस तरह मां मरियम की मदद के नाल इस धरती उत्ते निजात भी आई। तो इसलिए हमेशा याद रखना, मां मरियम साड़ी माँ है, वो खुदा दी माँ है, हमेशा कुआरी है, अते वो हमेशा कुआरी रही है। अपने जन्म दे वेले अपने प्रभु यीशु मसीह नू गर्भ धारण वेले कुआरी रही, क्योंकि जो वचन उसने सुनिया वो कन्ना नाल सुनिया। बच्चे नू जन्म देन वेले कुआरी रही, कुछ तक कुआरपन नहीं खत्म होया, क्योंकि जिस तरह मूसा ने जल्दी पहाड़ी नू देखिया पर वो पसम नहीं हुई सी। इसलिए खुदा ने मां मरियम नू भी हमेशा कुआरा रखिया, अते प्रभु यीशु मसीह के जन्म के बाद भी वो कुआरी रही, क्योंकि मां मरियम का होर कोई बच्चा नहीं सी। कई बार सानू बाइबल में सुनने लिए मिलता, यहूदी कहिंदे कि असी प्रभु यीशु मसीह के पिता नू जानते, वो कारपेंटर का पुत्र है, तरखान का, इहदियां भैणां नू जानते हैं, असी इहदे भरावां नू जानते हैं। मां मरियम के बच्चे नहीं सी, उन्हां विचों कुछ क्लियोफास के बच्चे भी सी, जिन्हां दी पत्नी का नाम ही मेरी सी, अते होर भी सी, उहदे कसिन कसिन जिद्दां असी कहिंदे आ, चचताया चों आंदे उहनां दे, यूसुफ दे, हो सी। पर मां मरियम प्रभु के जन्म के बाद भी कुआरी रही है, वो बेदाग सी। जदों मां मरियम का जन्म होया उसनू भी खुदा ने गुनाह तो बेदाग रखिया, क्योंकि उसने एक जगह नू तैयार किया प्रभु यीशु मसीह लई। अते मां मरियम की चोन जिहड़ी है सिर्फ फरिश्ते दे सुनेहे नाल नहीं हुई, मां मरियम की चोन अदन के बाग विच हुई सी, जदों हवा नू आदम नू ते हवा नू डंड मिलिया सी, उदों ही मां मरियम की खुदा ने चोन मां मरियम की चोन कर ली, क्योंकि हुण मुक्ति जिहड़ी सी वह यीशु मसीह द्वारा ही आने सी। इसलिए तुहानू कल नू कोई भी कहे कि तुसी बुत प्रस्त हो, तुसी पूजा करदे हो, तुसी दस सकदे हो कि जे असी पास्टरां दी ते वड्डियां दी साडे वडेरियां दी कैथलिक दे विच जां सिफारिश मंग सकदे हां, तां सानू खुदा दे संतां दी भी खुदा दी माँ की भी सिफारिश मंगने का पूरा पूरा हक है। अते वो खुदा दी माँ है, वो अपने उदा बेटा उसकी सुनता है, इसलिए असं ज़्यादा माँ नूं प्यार करते हैं, क्योंकि उदे द्वारा साड़ियां सिफारिशां जिहड़ियां मिन्तां जिहड़ियां खुदा कोल पहुँचदियां, क्योंकि खुदा ने भी मां मरियम नूं बहुत प्यार किया, इसलिए उसनूं उन्हें चुनिया। उहदे कुआरेपन तों, उहदी दीनता तों, हलीमी मां मरियम दी, उहदी हलीमी दे कारण, उहदी विश्वास दे कारण, क्योंकि मां मरियम ने जदों एक वारी खुदा दी हुकम नूं मन लिया, फिर उसने उस इधर उधर नहीं देखा, उसने सीधा खुदा वल ध्यान रखा, अते खुदा दी रजा नूं पूरा करदे होया साढ़े लिए प्रभु यीशु मसीह नूं इस धरती उत्ते आंदा। प्यारे हो तो जे असी प्रभु यीशु मसीह नूं अपना खुदा मानते हाँ, तो मां मरियम नूं असी खुदा दी माँ ही कह सकते हैं, इसलिए उसनू वक्ख नहीं करना। तो हमेशा याद रखो, मां मरियम काना गलील ते एक परिवार की इज्जत
ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਕਮੀ ਨੂੰ, ਉਸ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੂਰਿਆਂ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ, ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦੀ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦਾ ਜਾਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਵੀ ਇੱਕ ਲੜਾਈ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਵਿੱਚ ਵਧਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਡਬਲ ਮਦਦ ਹੋ ਗਈ। ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਆਓ ਅੱਜ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦੇ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦਾ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਪਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰੋਜ਼ਰੀ ਦਾ, ਆਓ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਜਸ਼ਨ ਨਾਲ ਅੱਜ ਜੋ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਰੋਜ਼ਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਭਗਤੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਖੁਦਾ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਪਵਿੱਤਰ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਰੋਟੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੇ। ਆਓ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀਏ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਕਲਮਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਦਾਰਥਾਂ ਹੋਰ ਪਾਕ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਨਾਲ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰੀਏ, ਉਸਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰੀਏ, ਉਸਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਸਦੀ ਮਦਦ ਮੰਗੀਏ। ਇਸ ਲਈ ਆਓ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਤਨ ਮਨ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ, ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਹਨ ਉਸਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀਏ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਬਰਕਤਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਹਨ ਉਸਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਆਂਢੀ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਪਾਕ ਮਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ। ਸਾਡਾ ਅਨੁਵਚਨ ਹੈ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਸੰਤ ਪਾਪਾ, ਬਿਸ਼ਪ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਫਾਦਰਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਅਤੇ ਮਦਦ ਕਰ। ਅਨੁਵਚਨ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਕਿ ਉਹ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ ਸੱਚੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਣ ਲਈ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਅਨੁਵਚਨ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਕਿ ਉਹ ਪੁਰੋਹਿਤਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਤੇ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਅਨੁਵਚਨ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਏਕਤਾ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਲਈ ਮਦਦ ਕਰ। ਅਨੁਵਚਨ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਸਿੱਖਿਆ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਸਿਖਾਵੇ। ਅਨੁਵਚਨ, ਐ ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਸੁਣ। ਐ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਨੂੰ ਫਲਦਾਇਕ ਅਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਅਨੁਵਚਨ, ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਜੋ ਆਪਣੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਜੋ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰੋਜ਼ਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ, ਪਾਕ ਮਾਸਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਕਿ ਖੁਦਾ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਅਤੇ ਤਾਕਤ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਣਾਏ ਰੱਖਣ। ਅਨੁਵਚਨ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਓ ਸੀ ਡੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਫਾਦਰਾਂ ਲਈ,
प्रार्थना करते हाँ जिन्हां ने पंजाब विच खुदा दे वचन नूं बड़े ही जोर नाल अते चंगे ढंग नाल फैलाउण दी कोशिश कर रहे हैं। लोकां दे घरां विच खुदा दी रोशनी खुदा दे प्यार नूं लैके जांदे हन। असी इन्हां सारे फादरां लई अते सारी जमात लई प्रार्थना करते हाँ कि जो ये जमात है जिसने अपने आप नूं खुदा दी सेवा विच त्यागिया है वह अपनी इस तरह सेवा नूं वधाउंदे रहन अते हर जगह अपनी कलीसिया नूं विश्वासियां नूं अते गैर विश्वासियां नूं भी खुदा दे प्यार होर सुचज्जे ढंग नाल मजबूती नाल दिंदे रहन। अनुवचन ऐ प्रभु साडी दुआ सुन। आओ हुण असीं सारे रल के जो भी प्रार्थनावां साडी दिलां विच हन मां मरियम दी सिफारिश दे राहीं खुदा बाप नूं चढ़ाईए। सलामे मरियम है प्रभु खुदा जो भी प्रार्थनावां असीं तुहाडे सामने पेश कीतियां हन जो साडे दिलां विच भी हन इन्हां सारियां नूं कबूल कर अते सानू अते उन्हां सारियां नूं बरकत दे जिन्हां लई असीं प्रार्थना कीती है। असीं मंगदे साडे प्रभु यीशु मसीह दे राहीं आमीन। दाख तरस है
हमारी आत्मिक प्रिय बनी बलिहारी लेकर आए यही है अर्पण ग्रहण करो प्रभु लाए चढ़ाने ये फल फूल मेहनत के फल कर लो कबूल प्रभु लाए चढ़ाने ये फल फूल मेहनत के फल कर लो कबूल जीवन का ये सुख दुख सारा ग्रहण करो प्रभु जीवन हमारा लाए चढ़ाने प्रभु लाए चढ़ाने ये फल फूल मेहनत के फल कर लो कबूल प्रभु लाए चढ़ाने प्रावत पहनो प्रार्थना करो कि पूरी कुदरत वाला खुदा साडा बाप साड़ी अते तुहाड़ी इस कुर्बानी नू प्रवान करे रब इस कुर्बानी नू तड़े हता विचो आपने नाम इस रुड़िया विते ले नाले साड़ी ते सारी पाकली साड़ी पले ले कबूल करे ऐ प्रभु एक कुर्बानी जो तेरी कलीसिया ते नू चढ़ाउंदी है एक पाक अते शुद्ध नजराने दी तरह तेरे कोल पहुंचे अते साडे लई तेरे रहम दी संपूर्णता नू लै आवे साडे प्रभु यीशु मसीह दे राहीं आमीन प्रभु तुहाडे नाल होवे अते तुहाडी रूह नाल भी होवे तुसी अपने दिल प्रभु वल लगाओ असि अपने दिल प्रभु वल लगांदे हां असि अपने प्रभु खुदा दा धन्नवाद करिए है प्रभु पवित्र बाप पूरी कुदरत वाले ते अकाल खुदा इस सचमुच सही अते योग है मुक्ति पाउण दा राह है कि असी हर वेले अते हर था यीशु मसीह अपने प्रभु दे राही तेरा धन्नवाद करिए अज असी पवित्र कुआरी मरियम दे इज्जत विच तेरी वड्याई करदे होए तेनू तन आखदे हाँ मरियम कुआरी रहिंदिआं ही रूह पाक नाल गर्भवती हो के तेरे इकलौते बेटे की माँ बनी अते दुनिया दे सदीवी चानन साडे प्रभु यीशु मसीह नूं जन्म दिता इसलिए फरिश्तिआं ते महाफरिश्तिआं अते सारे स्वर्गी लश्करां नाल मिल के असी तेरी महिमा दे गीत गाउंदे होए ए ऐलान करदे हां पाके खुदा जगत विच वड्याई तेरी तू ता दे संग
जो तू सानू इस योग ठहराया कि असी तेरी हजूरी विच दाखल हो के तेरी सेवा करिए। असी हलीमी नाल दुआ करते हाँ कि मसीह दे बदन ते लहू विच हिस्सा लैन द्वारा असी रूह पाक दे राही एकता विच बचे रहिए। हे प्रभु, सारी धरती उत्ते फैली हुई अपनी कलीसिया नूं याद कर। तुसनूं साडे संत पापा फ्रांसिस, साडे बिशप अते सारे परोग दे नाल प्यार दी संपूर्णता विच कायम रख। साडे भैन भरावां नूं भी याद कर जिहड़े जीवन दी उम्मीद नाल सो गए हन, अते उहनां सारिआं नूं भी जो तेरे रेम विच मर गए हन। इहनां दा तूं अपनी हजूरी दे चानण विच स्वागत कर। हे प्रभु, असीं बेनती करदे हाँ कि साढ़े सारिया उत्ते दया कर तां जो तन कुवारी मरियम खुदा दी मान दे नाल उस कुवारी दे मुबारक वरसन यूसुफ दे नाल तन रसूल अते सारे संदा नाल जिन्हां ने सारे युगां विच तेनु कुछ कीता है असी सदीवे जीवन दे वारस होण दे हकदार बन जावांगे। अते तेरे बेटे यीशु मसीह दे राहीं तेरी बड़ियाई अते उस्तत करांगे। हो उसते राही अते उसते नाल अते उसते विच हे खुदा पूरी कुदरत वाले बाप रूपाक दी एकता विच सब जलाल अते वड़ियाई तेरी ही है सदा तो सदा तीक। आमीन। आओ असी सारे खास दुआ करिए अपने परिवारां लई फिर, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने सानू ये प्रार्थना सिखाई है जिस विच खुदा दा राज आउण लई वी असी प्रार्थना करते हाँ ते अपनियां लोड़ां लई वी प्रार्थना करते हाँ। आओ असी सारे बड़ी श्रद्धा नाल वो प्रार्थना करिए जो प्रभु यीशु मसीह ने सानू सिखाई है। बाप जेड़ा आसमान ते है तेरा नाम पाक सदा मनिया जावे। ऐ साडे बाप जेड़ा आसमान ते है तेरा राज आवे होवे तेरी मर्जी जिस आसमान ते जमीन ते होवे। साडी रोज दी रोटी अज सानू दे ते साडे सब कसूर सानू माफ कर दे। ऐ साडे बाप जेड़ा आसमान ते है जिवे असी अपने कसूरवारा नू उना दे कसूर असी माफ कर दे। सानू ऐ खुदा अजमाइश विच ना पा सगो बुरियाई तो सानू बचा। ऐ साडे बाप जेड़ा आसमान उत्ते है तेरा नाम पाक सदा मनिया जावे। ऐ साडे बाप जेड़ा आसमान उत्ते है। ऐ प्रभु असी प्रार्थना करदे हां सब बुराइयां तो सानू बचा, अपने रहम नाल साडे दिनां विच शांति दे तां जो असी तेरी दया दी मदद नाल हमेशा गुनाह तो मुक्त रहिए अते हर मुसीबत तो सुरक्षित रहिए। जिवें मुबारक उम्मीद रखते हुए असी यीशु मसीह साडे मुक्तिदाता दे आउण दी उड़ीक करदे हां। ऐ प्रभु यीशु मसीह, तू अपने रसूलां नूं आख्या मैं तुहानूं शांति दिंदा हाँ, अपनी शांति मैं तुहानूं प्रदान करदा हाँ। तू साडे गुनाहां नूं नहीं सगों अपनी कलीसिया दे ईमान नूं वेख अते उस नूं अपनी मर्जी मुताबक
शांति ते एकता प्रदान कर। तू जो जीवंदा ते राज करदा है सदा तो सदा तीकर। आमीन। प्रभु दी शांति सदा तुहाडे सारयां दे नाल होवे। अते तुहाडी रूह नाल भी होवे। आओ से आप विच शांति दा निशान देई। ये वेखो खुदा दा लीला, इनू वेखो जिहड़ा दुनिया दे गुनाह चुक लैंदा है। धन ओह हन जिस लीले दे भोजन लई सद्दे गए हन। तू मेरी शक्त ले आओ पर इस शब्द चावेगी। दुआ पाक शकत लैन तो पहला ऐ मुबारक मरियम तेरा प्यारा बेटा रोटी की जो कुछ सारे दिनों में चौन वाला है साढ़े लिए दुआ कर ताकि से भी ऐसा यूसुफ जिस सर्द मसीह पालिया उसे दर्शन वेदी सेवा करनी सिखा। आमीन। पापा तो बचाया है।
तेरा शांति सुन वाला है। देखे बलिदान जी ने पापा तो बचाया है, पापा तो बचाया है। पापा तो बचाया है, पापा तो
बचाया है, पापा तो बचाया है। असी प्रार्थना करिए। ऐ प्रभु साढ़े खुदा, अपनी मुक्ति दे काम नूं साढ़े विच जारी रख। बख्श दे कि इस सैक्रामेंट जो इस जीवन विच साढ़ा पालन पोषण करता है, उस सानू तैयार करे कि असी वादा किते वरदान पा सकिए, साढ़े प्रभु यीशु मसीह दे राहीं। आमीन। प्रभु तुहाड़े नाल होवे, अते तुहाड़ी रूह नाल भी होवे। पूरी कुदरत वाला खुदा, बाप बेटा अते रूह पाक तुहानूं आशीर्वाद देवे। आमीन। कुर्बानी चढ़ाई गई, प्रभु दी शांति विच जाइए। खुदा दा शुक्र होवे। दुआई याद कर। शांति दी रानी मुबारक मां मरियम, सारी संगत बैठ जाइए। मैं खास तौर पर अपना प्रवीण पारिश काउंसिल के मैंबर अगर बेनती करांगा कि अगे आके आए हुए सारे संगत लई, सारे फादर लोगों सुस लोगों लिए आए हुए सारे संगत लई धन्यवाद करिए। मां मरियम दे इस त्यौहार नूं मनाउण लई, इस जन्नत बने चर्च विच आउण वाले साढ़े अज दे मुख मेहमान फादर मार्टन ते उन्हां दे नाल बैठे सारे फादर, साढ़े सिस्टर होली फैमिली सिस्टर्स और साढ़े एक कैंप तो आए सिस्टर, ते तुसी सारयां नूं मेरे वल्लों जय यीशू दी। साढ़े अज दे मुख मेहमान फादर मार्टन जी, जिन्हां ने सानूं बहुत ही अच्छी तरह मां मरियम दे बारे दस्या, जो कि अपना बहुत ही कीमती वक्त कढ़ के आए, क्योंकि अज संडे सी, सारे चर्चा दे विच पाकमास सी। फादर जी सारा अपना काम निपटा के साडे लिए अपना बहुत ही कीमती टाइम कढ़िया, साड़ी इस खुशी दे विच, इस महान खुशी दे विच शरीक होए। असी दिल तो, दिल की गहराई तो, मेरे वालों, सारी पैरिश वालों ते पैरिश प्रिस्ट वालों फादर जी नूं धन्नवाद कहिंदे आ, जोरदार ताड़ियां दे नाल। धन्नवाद करदी हाँ मैं फादर जॉर्ज, जो माउंट कारमल स्कूल हुशियारपुर के डायरैक्टर आ, जो वो भी अज साडे नाल है, साड़ी इस खुशी दे विच, इस खुशी नूं वधाउण दे लई साडे नाल है। असी उन्हां दा भी दिल तो धन्नवाद करदे हाँ, जोरदार ताड़ियां दे नाल। धन्नवाद करदी हाँ मैं अपने बहुत ही प्यारे फादर जोसफ, जो कि माउंट कारमल स्कूल हुशियारपुर के प्रिंसीपल है। असी जोरदार ताड़ियां ना दिल तो, दिल की गहराई तो उन्होंने भी धन्नवाद करते हाँ। धन्नवाद करती हाँ मैं भूंगा पैरिश प्रिस्ट, जो फादर जी साढ़े नाल है, साड़ी इस खुशी दे विच शामिल होए, दिल की खुशी तो साढ़े नाल है, साढ़े नाल आए। असी उन्हां दा भी जोरदार ताड़ियां नाल धन्नवाद करते हाँ। धन्नवाद करती हाँ मैं अपने फादर अब्राहम जी का, जो कि सोशल सेंटर के डायरैक्टर हैं, वो भी अज बहुत सारे कामों तो वेल पा के साडे नाल है, साड़ी इस बहुत ही वड्डी खुशी दे विच साडे नाल है, बहुत खुश है, साडे लिए प्रार्थना की। असी उन्हां दा भी जोरदार तारियां नाल धन्नवाद करते हैं। धन्नवाद करती हाँ मैं अपने छोटे फादर जॉर्ज जी का, जो कि ब्रदरां दे डायरैक्टर हैं, वह भी साढ़े नाल है। उन्होंने कल भी पाकमास लई बहुत वधिया सी, बहुत वधिया उन्हां दा प्रचार सी, बहुत अच्छे तरीके नाल उन्होंने सानू मां मरियम दे बारे दस्या। असी उन्हां दा भी दिल तो, दिल की गहराई तो जोरदार ताड़ियां नाल धन्नवाद करते हाँ। धन्नवाद करती हाँ मैं अपने पैरिश प्रिस्ट फादर थोमस वाड़काला जी का, स्पैशली धन्नवाद करती हाँ, जिन्हां की बहुत ही दौड़ भज सी,
जिन्हों की बदौलत ये अज सब कुछ सज्जिया तज्जिया है, जिन्हों की बहुत ही नटपज सी, ते सारे प्रोग्राम नू ऑर्गनाइज करन वाले ओही है, उन्होंने ही सारिया तैयारियां कीतियां। मैं उन्हों का भी पूरे दिल तो अपनी पैरिश कमेटी वालों ते अपने वालों जोरदार तालियां नाल धन्नवाद करते हैं। असी पूरे दिल तो धन्नवाद करते हैं अपनी होली फैमिली सिस्टर्स का, जिन्होंने बहुत ही कोशिश की ये सारी तैयारी वास्ते, सारा कुछ करन वास्ते साडे नाल सी, उन्हां दा भी असी जोरदार ताड़ियां दे नाल धन्नवाद करदे हां। मैं धन्नवाद करदी हां अपने पैरिश क्रिस्ट वालों, अपने वालों इन्हां बच्चों का जिन्हां ने अज गीत गा के इस चर्च नूं बहुत ही खुशी नाल भरिया, ते माँ मरियम की खुशी का सारिया दे नाल ये त्यौहार सांझा किया, असी उन्हों का भी दिल तो धन्नवाद करदी हां। धन्नवाद करदी हां मैं जो प्रार्थना भवन तो आए ये सारे जो वीडियो बना रहे हैं, असी उन्हों का भी अपने पैरिश क्रिस्ट वालों ते अपने वालों जोरदार ताड़ियां दे नाल धन्नवाद करदी हां। धन्नवाद उन्हां सारिआं दा करदी हां जो कि सारी जगह जगह तो ये सारे माँ मरियम का स्टैचू सजा के लिया आ, बहुत ही उन्होंने दिल तो माँ मरियम नूं प्यार दिता, नचदे होए गाउंदे होए इस खुदा दे भवन दे विच सारे आए, बहुत ही खुशी दिखाई उन्होंने, दिल तो माँ मरियम का प्यार दिखाया उन्हां दा, असी दिल तो भी उन्हां दा धन्नवाद करदे हां। धन्नवाद करदी हाँ मैं इन्हां सारिआं दा जो अज अपना कीमती टाइम कढ के इस चर्च विच आए, माँ मरियम दी इस खुशी दे विच शरीक है, उन्हां सारिआं दा भी असी अपने पैरिश क्रिस्ट वालों अपनी पैरिश कमेटी वालों दिल तो और दिल की गहराई तो धन्नवाद करदे हां। इस महान त्यौहार वास्ते जो कि औरतों विचों धन कुआरी मरियम दा त्यौहार मनाउण वास्ते आए हाँ, मैं सारिया जो मामा आ उन्हां नूं सारिया नूं कहिंदी हां कि खड़े होके असी जोरदार ताड़ियां नाल अपनी माँ नूं स्वागत करना आ, धन्नवाद करना आ। मैं एक बारी उन्हां जो भी मामा आ उन्हां नूं सारिया नूं मैं कहिंदी खड़े होके जोर नाल ताड़ियां मार के असी अपनी माँ दे त्यौहार की लख लख वधाई दिंदे हां। थैंक यू। मां मरियम दा गीत गावांगे, इस तो बाद असी सारे लाइनां विच जाके अपना रोसरी प्रोसेशन दे विच हिस्सा लवांगे, लास्ट में असी सारे मां मरियम दे सामने आके लितनियां पढ़दे हुए प्रार्थना करके असी अज दा जो खुशी है खुदा दे लई धन्नवाद करदे हुए समाप्त करांगे। मैं इस मौके ते फादर थॉमस जी दा साडे पैरिश पिछ दा दिलों धन्नवाद कहना चाहना, जिन्होंने मैनु सद्दा दिता तो इस बहुत ही वधिया सोहने जश्न विच हिस्सा लैण दा मौका दिता, तो पाकमस्ती कुरबानी चढ़ाउण दा भी मौका दिता, जिस विच मैं थोड़े सारिआं लई बहुत ही खास दुआ कीती है। फादर जी मैं इस मौके लई इस बहुत ही वधिया एक्सपीरियंस दे लई तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद करदा।
ਨਾ ਸਾ